हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप। आज की कहानी एक प्यारी चिड़िया और एक खूंखार बाघ की है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आइए शुरू करते हैं कहानी। एक बार की बात है, एक घने और पत्तेदार जंगल में एक छोटी चिड़िया रहती थी। चिड़िया बहुत बहादुर थी और वह अक्सर अपने हंसमुख गीत गाते हुए जंगल के चारों ओर स्वतंत्र रूप से उड़ती थी। एक दिन जब चिड़िया उड़ रही थी तो उसे अचानक एक जोर की दहाड़ सुनाई दी। यह एक बाघ था। हिंसक जानवर शिकार की तलाश में जंगल में घूम रहा था। चिड़िया घबरा गई और जितनी तेजी से उड़ सकती थी उड़ गई। चिड़िया घंटों तक उड़ती रही जब तक कि वह अंत में जंगल के किनारे एक समाशोधन तक नहीं पहुंच गई। जैसे ही वह पास के एक पेड़ पर बैठी, उसने देखा कि बाघ अभी भी उसका पीछा कर रहा है। चिड़िया इतनी डर गई थी कि वह एक झाड़ी में